मैं इधर कोका कोला का पेड़ लगाता हूँ और मैं ये स्प्राइट का पेड़ लगाता हूँ और मैं तो इधर माजा का पेड़ लगाऊंगा। मैं मेरा पौधों पे पानी डालता हूँ। मैं भी मेरा पौधों पे पानी दूंगा और मैं भी मेरा पौधों पे पानी दे देता हूँ। अरे वाह, देखो देखो, मेरा कोका कोला का पेड़ में बहुत सारा कोका कोला उगा है। और देखो दोस्तों, मेरा स्प्राइट का पेड़ में भी तो बहुत सारा स्प्राइट उगा है। लेकिन ये क्या हुआ, मेरा माजा का पेड़ में तो उगा ही नहीं। चिंकी, जब सब लोग लाइक सब्सक्राइब करेगा तभी तेरा माजा का पेड़ उगेगा।